Today is going to be a very short lecture because we are going to finish chemistry chapter 2 today. Before I start with the last part of chemistry chapter 2, chemical changes and reactions, I would like to go through one question in exercise 2B, which has been asked to me as a doubt. So that is question number 8. As you can see here, iron chloride, iron 3 chloride. So iron 3 chloride. Now, iron 3 chloride, its chemical formula will be FeCl thrice. FeCl thrice. Iron 3 chloride and is acidic, while sodium carbonate, sodium carbonate. Sodium carbonate is Na2CO3. Na2CO3. So, if you ask me how do I remember all these formulae, yes, because I remember the valencies. Iron 3 chloride itself suggests that the valency of iron is 3 plus, and we know that valency of chlorine is 1 minus, so FeCl3 by crisscross method. Sodium carbonate, of course, we should remember that the valency of sodium is 1 plus and valency of carbonate is CO3 2 minus. That's why Na2CO3. So they are asking that iron 3 chloride is acidic while sodium carbonate is basic. Explain why is it so? See, for this we have to remember the process of hydrolysis. Do you remember what is hydrolysis? Hydrolysis of salt, hydrolysis of salt is a phenomena in which when an acidic or basic salt, you should be aware about what is acidic and what is basic salt. Acidic salt is made from strong acid and weak base. Basic salt is made from weak acid and strong base. So when this acidic or basic salt is added to water, when this acidic or basic salt is added to water, it forms acidic or basic solution, which turns or which changes the color of litmus. So here they are saying why iron 3 chloride is acidic in nature. So for that, we should know that from which acid and from which base is iron chloride made up of. Now we should know that, and this we are going to learn in class 10th also, that iron chloride is made up of two ions, that is Fe 3 plus and Cl 1 minus. This Cl 1 minus ion is given to iron chloride by HCl, hydrochloric acid. And if you ask me about Fe3 plus, this ion could have been given to iron chloride by FeOH thrice, right? So Fe3 plus must have been added to this acid by FeOH thrice, that is iron 3 hydroxide, and Cl minus must have been added to this iron chloride salt from hydrochloric acid. Now we know that FeOH thrice is a weak base and HCl is a strong acid. So you should explain this answer in such a manner that since iron 3 chloride
is formed from Fe3 plus and Cl1 minus ions, and Fe3 plus is given by FeOH thrice, which is a weak base, and Cl minus is contributed by HCl, which is a strong acid. Hence, iron 3 chloride is a salt which is made from a metallic ion, which is given by a weak base, and a non-metallic ion, which is given by a strong acid. Hence, iron 3 chloride is a salt of a strong acid or an acid salt. ठीक है, इसका ये explanation हो गया. अच्छा, in the next question, you see Na2CO3. Now, Na2CO3, in this Na2CO3 molecule, Na, sodium, is given by NaOH, which is sodium hydroxide. Sodium hydroxide, NaOH, is a strong base. And CO3 is given by H2CO3. Any salt is made up of a base and an acid, or acid and a base. ठीक है? So, we have to figure out which acid or which base is that. This is NaOH, which is strong base, H2CO3, carbonic acid, which is a weak acid. So, since sodium carbonate is made from sodium hydroxide and carbonic acid, out of which sodium hydroxide is a strong base and carbonic acid is a weak acid, hence sodium carbonate is a strong or is a basic salt. It is basic in nature. It turns red litmus to blue. ठीक है, so this is how you can explain. इसको sentence form करके properly explain करना जरूरी है. So that was your question number 8, which was a doubt from exercise 2B. A good question actually. Good question to be a doubt. Rather than that, मेरे को किसी ने कोई doubt पूछा नहीं है. So I'm going to go to the next part. As I told you, ये छोटा सा part है, just one page and some more part and the chapter is over. So let's go through it. क्या है ये? Now the content of this particular part of the chapter is regarding energy change in chemical reactions. See, in every chemical change or chemical reaction, change in energy is involved. That is, there is a difference between chemical energies of the reactants and the chemical energies of the product. And this energy can be in the form of heat, light, sound, electricity, etc. So, jabhi bhi koi chemical change hota hai, ya to energy absorb hoti hai, ya to for koi extra energy release hoti hai. Theek hai? So, koi bhi chemical change, usme energy change to rahega hi involved. ये चाहे कितना छोटा सा ही क्यों ना हो चेंज, लेकिन एनर्जी चेंज हमेशा होगा. ठीक है, और ये एनर्जी इलेक्ट्रिसिटी, हीट, लाइट, साउंड किसी भी फॉर्म में हो सकती है. हाँ, ऑफ कोर्स जब एनर्जी रिलीज होगी तो इट कुड बी ओनली इन द फॉर्म ऑफ हीट, लाइट एंड साउंड. इलेक्ट्रिसिटी के फॉर्म में एनर्जी रिलीज होना मुश्किल है. डायरेक्टली किसी केमिकल चेंज से हमें अगर इलेक्ट्रिसिटी मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है. ये होता है एक्चुअली, केमिकल चेंज में इलेक्ट्रिसिटी आउटकम हो सकता है. सो इफ यू टेक एग्जांपल ऑफ बैटरीज, वहां पे केमिकल चेंजेस होते हैं, इलेक्ट्रोलिसिस, वहां पे केमिकल चेंज होते हैं और हमें इलेक्ट्रिसिटी आउटकम में मिलती, इलेक्ट्रिसिटी इज गिवन आउट. बट इलेक्ट्रोलिसिस में उसका उल्टा भी पॉसिबल है, दैट यू हैव टू सप्लाई इलेक्ट्रिसिटी एंड देन केमिकल चेंज टेक्स प्लेस. ठीक है, सो बैटरी कुड बी वन ऑफ द एग्जाम्पल. बट बैटरी एक टाइप का इलेक्ट्रोलिसिस भी है, रिवर्स इलेक्ट्रोलिसिस. सो लेट्स नॉट गो देयर, लेट्स फोकस ऑन दैट हाउ द एनर्जी चेंजेस आर इन्वॉल्व्ड. सी, एवरी सब्सटेंस हैज अ फिक्स्ड अमाउंट ऑफ स्टोर्ड एनर्जी व्हिच इज इन द फॉर्म ऑफ पोटेंशियल एनर्जी एंड इट इज रिफर्ड टू एट एज इट्स केमिकल एनर्जी. हर एक सब्सटेंस के पास अपनी अपनी केमिकल एनर्जी होती है, उसके मॉलिक्यूल्स में स्टोर्ड होती है. तो एक केमिकल रिएक्शन में क्या होता है, केमिकल बॉन्ड ब्रेक होते हैं बिटवीन द एटम्स, रिजल्टिंग इन एब्जॉर्प्शन ऑफ एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ हीट एंड साइमल्टेनियस फॉर्मेशन ऑफ बॉन्ड्स विद रिलीज इन एनर्जी. हमने डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में पढ़ा था. ठीक है, रिएक्टेंट साइड में बॉन्ड्स ब्रेक होते हैं और प्रोडक्ट साइड में नए बॉन्ड्स बनते हैं.
तो रिएक्टेंट साइड में जब बॉन्ड ब्रेक होते हैं एनर्जी रिलीज होती है, एंड प्रोडक्ट साइड में जब नए बॉन्ड्स बनते हैं तो एनर्जी एब्जॉर्ब होती है। ठीक है, तो ऐसे सिर्फ डबल डिस्प्लेसमेंट में ही नहीं लेकिन दूसरे टाइप के केमिकल रिएक्शन में भी दिस इज ऑब्जर्व। सो दीज टू टाइप्स ऑफ एनर्जी आर डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर, द वन विच इज एब्जॉर्ब्ड एंड द वन विच इज रिलीज्ड आर डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर। दैट इज देर इज ईदर अ सरप्लस और अ डेफिसिट ऑफ एनर्जी ड्यूरिंग रिएक्शन। व्हाट डू यू मीन बाय सरप्लस? सरप्लस मतलब एक्सेस ऑफ एनर्जी। कभी भी कोई केमिकल रिएक्शन होता है तो हो सकता है कि एक्सेस ऑफ एनर्जी एंड में, केमिकल रिएक्शन के एंड में हमें अवेलेबल हो, मतलब हीट रिलीज हुई। ठीक है, या फिर देर इज अ डेफिसिट ऑफ एनर्जी। डेफिसिट ऑफ एनर्जी मतलब देर इज अ डेफिशियंसी ऑफ एनर्जी। डेफिशियंसी मतलब देर इज अ रिडक्शन ऑफ एनर्जी, रिक्वायरमेंट ऑफ एनर्जी। ऐसे केसेस में क्या होता है कि द रिएक्शन डज नॉट प्रोसीड फर्दर अंटिल एंड अनलेस यू गिव एनर्जी टू द रिएक्टेंट्स, यू हीट द टेस्ट ट्यूब। ठीक है, अगर तुम हीट करोगे टेस्ट ट्यूब को तो ही वो रिएक्शन आगे बढ़ेगा। तुम एनर्जी सप्लाई करोगे तो ही वो रिएक्शन आगे बढ़ेगा। क्यों? बिकॉज देर इज अ डेफिसिट इन एनर्जी। मतलब केमिकल रिएक्शन में या तो दो सब्सटेंस को मिक्स करने से एक्सेस एनर्जी प्रोड्यूस होती है, या तो दो सब्सटेंस को मिक्स करने से केमिकल रिएक्शन आगे नहीं बढ़ता, एंड देयर एग्जिस्ट और देयर इज क्रिएटेड अ डेफिसिट इन द अमाउंट ऑफ एनर्जी विच इज रिक्वायर्ड फॉर द रिएक्शन टू प्रोसीड अहेड। ये दोनों में से एक चीज पॉसिबल हो सकता है। ठीक है, स्मॉलर और लार्जर अमाउंट में ये दोनों में से एक चीज पॉसिबल हो सकता है। जैसे कुछ केमिकल्स होते हैं, अगर उनको मिक्स करोगे ना तुम तो दे विल एक्सप्लोड, एक्सप्लोजन होगा दो केमिकल्स को मिक्स करने से। जैसे कि सोडियम का एक छोटा मेटल का पीस ले लो और उसको पानी में डालो, इट विल एक्सप्लोड। देर आर सो मेनी वीडियोज लाइक दैट, आई विल शो यू वन वीडियो, अभी दिखाता हूँ। ये टॉपिक थोड़ा सा छोटा ही है तो इट्स बेटर दैट वी सी सम नाइस वीडियोज। सोडियम मेटल इन वाटर बहुत फेमस है ये वीडियोज, ये हमेशा कहीं ना कहीं तो देखा जाता ही है। ठीक है, चलो लेट्स सी दिस। हे यश के एक्सपेरिमेंट्स, इंडियन गाय, व्हाई नॉट। हाँ जी, क्या हाल चाल? बढ़िया सब भाई। अभी तक क्या किया हमने? सोडियम मेटल के साथ जो भी रिएक्शन किया ना, पानी खुला पानी होता था उसमें डाल देता और विस्फोट होता था, ऐसे जाता था। पर अगर बंद कंटेनर हो उसके अंदर सोडियम मेटल डाले तो क्या होगा? वही जो आपने देख के क्लिक किया ना, वही करेंगे। ये रही पानी की बड़ी बॉटल। ओके, सो दिस गाय इज डूइंग दिस विद द बिस्लरी बॉटल। अब इसमें पानी ज्यादा है, थोड़ा सा इसका पानी हम बखेर दें। वापस करता, अब उसके पास ज्यादा जगह होगी रिएक्शन करने के लिए। यार तो ये रहा पूरा बिस्लरी का पानी वेस्ट कर रहा है यार। सोडियम मेटल पीस निकालते हैं और इसमें डालते हैं। सोडियम मेटल एक बड़ा थोड़ा पीस है, पानी भी ज़्यादा है तो मेटल भी ज़्यादा। अब करते हैं 1 2 रेडी गो। वाओ, हे डिड यू सी दैट? दैट वाज कूल, दैट वाज क्रेजी। ही शुडंट हैव डन दैट। ओह माय गॉड, इट जस्ट शॉट आउट लाइक क्रेजी मैन। क्या था ये? डिड यू सी दैट एक्सप्लोजन? Did you see the burst? That was cool. ये तो बहुत अच्छा था यार। यार प्लीज ये सब कभी ट्राई मत करना, दिस इज वेरी डेंजरस, दिस इज एक्सट्रीमली डेंजरस। आई डोंट नो, यश के एक्सपेरिमेंट से ये पीछे से पूरी बॉटल फट गई एंड इट इज लाइक थ्रोइंग फायर फ्रॉम एवरीवेयर। And the water is on fire, literally. It's not the water, it is actually the metal which catches fire. I don't know what happens next. The water is boiling. Oh my god, he's touching it. He's touching it, man. So, dekho bhai, bottle ka kya bacha hai? Ye bottle thi,
एक्सप्लोजन की हीट से जो पानी हीट हुआ उससे ये हाल हो गया, इसका पूरी ख़राब हो गई, नीचे से फट चुकी है। बहुत मोटी प्लास्टिक की बॉटल आती है 25 लीटर, आप समझ रहे हो कितना ज़्यादा स्ट्रांग होता है ये बॉटल। ये सारी फट गई, इतना स्ट्रांग था सोडियम मेटल। ये रहा इसका नीचे का बेस, ये यहाँ लग रहा था, तो देखा कितना भयानक। सो यस, भयानक तो था ये, काफी भयानक था भाई साहब। ऐसे सब आप लोग ट्राई करो, हम आपके वीडियोस देखेंगे, लेकिन हम इसको कभी ट्राई नहीं करेंगे, ठीक है? तो ये जो एग्जांपल हमने देखा, दैट वाज अबाउट सरप्लस ऑफ एनर्जी ड्यूरिंग द रिएक्शन, ठीक है? सो कोई भी केमिकल रिएक्शन हो, उसमें भले थोड़ी सी ही क्यों ना हो सरप्लस एनर्जी, या फिर थोड़ी सी क्यों ना हो डेफिसिट ऑफ एनर्जी हमेशा क्रिएट होती है, ठीक है? डिपेंडिंग अपॉन द एनर्जी रिलीज्ड और एब्जॉर्ब द केमिकल चेंजेस और केमिकल रिएक्शंस आर ऑफ टू टाइप्स, एक्सोथर्मिक एंड एंडोथर्मिक। दो टाइप के केमिकल रिएक्शन हम बोल सकते हैं, एक्सोथर्मिक जिसमें एनर्जी रिलीज होती है इन द फॉर्म ऑफ हीट, लाइट और एनी अदर फॉर्म, एंडोथर्मिक जहां पे एनर्जी एब्जॉर्ब होती है। एक्सोथर्मिक के एग्जाम्पल देखो, जब कार्बन ऑक्सीजन के प्रेजेंस में बर्न करके कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है, बहुत हीट प्रोड्यूस होती है। कार्बन किस में होता है? कोल में होता है, फ्यूल्स में होता है। ये कार्बन जब ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करता है, मतलब उसको जब हम हीट करते हैं, बर्न करते हैं, तब वो कार्बन डाइऑक्साइड प्लस लॉट ऑफ हीट इज गिवन आउट, ठीक है? व्हेन वाटर इज एडेड टू क्विक लाइम, अ लॉट ऑफ हीट एनर्जी इज प्रोड्यूस्ड अलॉन्ग विद अल्कलाइन कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और स्लेकेड लाइम। तो क्विक लाइम CaO कैल्शियम ऑक्साइड के साथ जब वाटर को रिएक्ट हम लोग करवाएंगे, वाटर में क्विक लाइम डालेंगे, तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड या स्लेकेड लाइम बनेगा और हीट रिलीज होगी, ठीक है? वाटर का फॉर्मेशन, हाइड्रोजन को जब बर्न करेंगे इन द प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, वाटर बनेगा विद द लॉट ऑफ हीट। यहाँ पे हीट एब्जॉर्ब भी हो रही है और रिलीज भी हो रही है, वेरी इंटरेस्टिंग। अमोनिया, नाइट्रोजन जब हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करता है इन द प्रेजेंस ऑफ अ कैटलिस्ट व्हिच इज फाइनली डिवाइडेड आयन at 450 to 500 degree Celsius and above 200 atmospheres of pressures to form ammonia, a lot of heat is evolved. Also, it is given, but evolved. ठीक है, so it is a form of exothermic reaction. उसके साथ साथ respiration, rusting, burning of coal, burning of petrol, kerosene, fuels, any fuels are some common examples of एक्सोथर्मिक रिएक्शन। और ये सोडियम वाला तो था ही एक्सोथर्मिक, भयंकर, बहुत भयानक। वाओ, आई एम स्टिल इन शॉक टू सी द एक्सप्लोजन। देयर आर मेनी चैनल्स ऑन यूट्यूब, यू नो, व्हिच शो दिस काइंड ऑफ वेरी, यू कैन से द एक्सपेरिमेंट्स व्हिच आर प्रोहिबिटेड, यू नो, इन यूजुअल केमिकल लैब्स और समथिंग, यू हैव टू गो आउट फॉर दीज काइंड ऑफ एक्सपेरिमेंट्स। तो ऐसे बहुत सारे चैनल्स हैं जो ऐसे एक्सपेरिमेंट्स करते हैं। तो इसका शुरुआत, यू नो, तुमने सबने देखा होगा कि ये कोक की बॉटल में मेंटोस डाल के, एंड यू नो क्या होता है, उसके बहुत सारे वीडियोज हैं। सो अब सोडियम और वाटर के भी बहुत सारे वीडियोज आ गए एक्चुअली। ये अभी इंडियन मैंने पहले बार देखा, बट वेस्टर्नर्स तो दे आर क्रेजी आफ्टर दीज काइंड ऑफ वीडियोज। देर आर सो मेनी YouTubers who make these kind of videos, it is dangerous, definitely dangerous. But I wouldn't recommend कि आप ऐसे कोई चैनल बनाओ जिसमें आप ऐसे कोई वीडियोज दिखाओ, ठीक है, सिर्फ व्यूज या सब्सक्राइबर्स के लिए, बिकॉज दिस इज एक्चुअली वेरी वेरी डेंजरस, इट कैन हर्ट यू रियली बैड, ठीक है? उसके पास कोई प्रोटेक्टिव गेयर भी नहीं था, प्रोटेक्टिव गेयर, प्रोटेक्टिव फेस मास्क, ग्लासेस भी नहीं पहने थे उसने, प्रोटेक्टिव ग्लासेस। It could have really hurt badly to his eyes and, you know, all the delicate parts of his body. Anyways, endothermic reaction, kya hota hai? A chemical reaction in which heat is absorbed is called endothermic reaction. It causes fall in temperature. This reaction cannot be sustained without supply of external heat source or energy source. Formation of carbon disulfide. कार्बन को जब हीट किया जाता है सल्फर के साथ हाई टेम्परेचर पे, तो एक लिक्विड बनता है, कार्बन डाइसल्फाइड। हीट के बिना नहीं बन सकता ये, इसलिए इसको एंडोथर्मिक रिएक्शन बोलते हैं। एंडोथर्मिक और एक्सोथर्मिक में
मेन फर्क यह है कि रिएक्शन के एंड में एंडोथर्मिक में हीट प्रोड्यूस नहीं होती है, एक्सोथर्मिक में भले तुम इनिशियली हीट अप्लाई करो या फिर प्रोवाइड करो रिएक्टेंट्स को, बट इन द एंड ऑफ द रिएक्शन यू विल गेट एक्सेस और सरप्लस एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ हीट, ठीक है, बट एंडोथर्मिक में यू विल नेवर गेट हीट एट द एंड ऑफ द रिएक्शन. दैट इज हाउ यू कैन आइडेंटिफाई वेदर इट्स एंडोथर्मिक और एक्सोथर्मिक. नाइट्रोजन और ऑक्सीजन को जब हीट करते हैं 3000 डिग्री सेल्सियस पे नाइट्रिक ऑक्साइड गैस बनता है. नाइट्रिक ऑक्साइड इज नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड, ठीक है, ये एक एंडोथर्मिक रिएक्शन है बिकॉज हीट इज टू बी गिवन, हीट इज टू बी सप्लाइड, विदाउट सप्लाई ऑफ हीट इट विल नॉट प्रोसीड फर्दर. कैल्शियम कार्बोनेट डीकम्पोजेस इंटू कार्बन डाइऑक्साइड एंड कैल्शियम ऑक्साइड व्हेन इट इज हीटेड टू अ टेम्परेचर ऑफ अबाउट 1000 डिग्री सेल्सियस. दिस इज ऑल्सो एन एंडोथर्मिक रिएक्शन. कैल्शियम कार्बोनेट को जब हम हीट करते हैं तो वो डीकम्पोज होता है, बट इसके लिए हमें हीट सप्लाई करनी पड़ती है तभी वो डीकम्पोज होता है, ठीक है. फोटोकेमिकल रिएक्शन, अब ये भी एक टाइप का एनर्जी चेंजेस का ही एग्जाम्पल है. इट इज अ रिएक्शन दैट एब्जॉर्ब्स लाइट एनर्जी एंड देन प्रोसीड्स अहेड. इट अकर्स विद लाइट एनर्जी, एब्जॉर्प्शन ऑफ लाइट एनर्जी. फोटोसिंथेसिस, कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर वेपर और वाटर मॉलिक्यूल्स गिव ग्लूकोज प्लस वाटर प्लस ऑक्सीजन इन द प्रेजेंस ऑफ सनलाइट एंड क्लोरोफिल. सिल्वर नाइट्रेट इन द प्रेजेंस ऑफ सनलाइट गिव्स सिल्वर नाइट्रोजन डाइऑक्साइड एंड ऑक्सीजन. नाइट्रस ऑक्साइड भी बोलते हैं इसको, NO2. तो एक बात याद रखना है इसमें, सिल्वर नाइट्रेट की बात हमने पहले भी करी थी एंड आई टोल्ड यू दैट इट इज ऑलवेज स्टोर्ड इन कलर्ड बॉटल्स, अदरवाइज इन द प्रेजेंस ऑफ सनलाइट इट विल डीकम्पोज एंड यू विल लूज द प्रेशियस सॉल्ट. इलेक्ट्रोकेमिकल रिएक्शन, इलेक्ट्रोकेमिकल रिएक्शन इज अ स्पेशल काइंड ऑफ रिएक्शन विच अकर्स विद एब्जॉर्प्शन ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी. सो फ्यूज्ड पोटेशियम क्लोराइड व्हेन यू पास इलेक्ट्रिक करंट थ्रू इट, इट ब्रेक्स इनटू चार्ज्ड पार्टिकल्स ऑफ पोटेशियम एंड क्लोराइड. सो पोटेशियम क्लोराइड ऑन पासिंग इलेक्ट्रिक करंट ब्रेक्स अप इनटू पोटेशियम एंड क्लोरीन आयंस. सो इसमें क्या हुआ कि डिसोसिएट हो गए आयंस. डिसोसिएट मीन्स इलेक्ट्रोलिटिक डिसोसिएशन बोलते हैं. इलेक्ट्रोलिटिक डिसोसिएशन का मतलब है ये आयंस उसके सॉल्ट में जो प्रेजेंट थे वो सेपरेट हो गए एंड दे गॉट अट्रैक्टेड टू एनोड एंड कैथोड रिस्पेक्टिवली. इसको बोलते हैं इलेक्ट्रोलिटिक, इलेक्ट्रोलिटिक डिसोसिएशन, इलेक्ट्रोलिटिक डिसोसिएशन. एसिड्यूलेटेड वाटर ब्रेक्स इनटू हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन व्हेन यू पास इलेक्ट्रिक करंट थ्रू इट. कभी भी एसिड्यूलेटेड वाटर, एसिड्यूलेटेड का मतलब क्या होता है, द वाटर विच हैज फ्यू ड्रॉप्स ऑफ एसिड इन इट, ठीक है, जिसमें से जब इलेक्ट्रिक करंट पास करोगे इट ब्रेक्स अप इनटू हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन. सो दैट इज ऑल्सो एग्जाम्पल ऑफ इलेक्ट्रोकेमिकल रिएक्शन. सो दीज ऑल एग्जाम्पल्स विच वी हैव डिस्कस्ड टूडे are the examples of energy changes in a chemical reaction. Either the energy is absorbed or given out, depends. ठीक है? So, very small part, chapter is over. That's a good news. Exercise 2C छोटा है, और एक good news है. ठीक है? तो, I will send you this exercise. Please finish it. And I think, because we have done the second chapter of chemistry, we should go for one more and finish chemistry once and for all. क्या बोलते हैं, है ना, केमिस्ट्री खत्म करते हैं फिर मैथ्स पे जाते हैं हम लोग. मैथ्स पे ज्योमेट्री पे टारगेट करेंगे एंड देन विल कम टू फिजिक्स आफ्टर फिनिशिंग द ज्योमेट्री पार्ट ऑफ मैथ्स विच इज ट्रिकी. ठीक है, सो आई थिंक दिस प्रोसेस इज गोइंग टू टेक सम टाइम, बट लेट इट टेक टाइम. अपने को कोई जल्दी नहीं है बिकॉज वी नो दैट स्कूल्स आर नॉट ओपनिंग वेरी सून. या यू विल बी हैविंग ऑनलाइन टेस्ट्स एंड ऑल, बट आई थिंक यू कैन टेक अ रिस्क. Don't take risk with concepts. Don't take risks with understanding the topic. वहां पे रिस्क लेने की जरूरत नहीं है. एग्जाम में कुछ मार्क्स कम भी आ गए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, और अभी तो कोई बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं है. ठीक है, तो अगर तुम्हारे कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है और फिर कम मार्क्स आ रहे हैं तो दैट इज अ प्रॉब्लम. तो मेरी टेस्ट में कम मार्क्स आएंगे दैट इज बिग प्रॉब्लम, क्योंकि मैं तभी टेस्ट लेता हूँ जब तुम्हारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो, तुम्हारे डाउट क्लियर हो.
स्कूल की टेस्ट में यहाँ वहाँ थोड़ा सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ, इसके लिए कम मार्क्स आ गए, ठीक है कवर कर सकते हैं. सो आई कंसिडर माई टेस्ट टू बी यू नो द पैरामीटर्स टू जज योर प्रोग्रेस, सो यू बेटर बेटर टेक केयर ओवर देयर. ऑलराइट, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो. बाय बाय.